सबसे बेहतरीन धार्मिक वीडियोस के लिए अभी डाउनलोड करें माय मंदिर ऐप, भारत का एकमात्र धार्मिक सोशल नेटवर्क। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का इस चैनल में। आज हम आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी स्टोरी बताने वाले हैं जिसका शीर्षक है कहीं बारिश हो गई तो। इससे हमें ये बहुत ही अच्छी सीख मिलेगी कि ईश्वर में विश्वास रखना बहुत ज़रूरी है। तो 4 साल से किशनगढ़ गांव में बारिश की एक बूंद तक नहीं गिरी थी। सभी बड़े परेशान थे। हरिया भी अपनी बीवी बच्चों के साथ जैसे तैसे समय काट रहा था। एक दिन बहुत परेशान होकर वो बोला, अरे ओ मुन्नी की माँ, जरा बच्चों को लेकर पूजा घर में तो आओ। बच्चों की माँ 6 साल की मुन्नी और 4 साल के राजू को लेकर पूजा घर में पहुंची। हरिया हाथ जोड़कर भगवान के सामने बैठा था। वह रुदी हुई आवाज में अपने आंसू छिपाते हुए बोला, सुना है भगवान बच्चों की जल्दी सुनता है। चलो हम सब मिलकर ईश्वर से प्रार्थना करते हैं। सभी अपनी अपनी तरीके से भगवान से बारिश के लिए प्रार्थना करने लगे। मुन्नी मन ही मन बोली, भगवान जी मेरे बाबा बहुत परेशान हैं। आप तो सब कुछ कर सकते हो, तो हमारे गांव में बारिश भी कर दीजिए ना। पूजा के बाद हरिया उठा और घर के बाहर निकला। अरे कहाँ जा रहे हो बाबा? मुन्नी बोली। बस ऐसे ही खेत तक जा रहा हूँ बेटा। हरिया बाहर निकलते हुए बोला। अरे रुको रुको, अपने साथ ये छाता तो ले जाओ। मुन्नी दौड़ते हुए खूंटी से छाता लेकर आई। छाता देखकर हरिया बोला, अरे इसका क्या काम, अब तो शाम हो चुकी है, धूप तो जा चुकी है। मुन्नी मासूमियत से बोली, अरे बाबा अभी थोड़ी देर पहले ही तो प्रार्थना की थी, कहीं बारिश हो गई तो। मुन्नी का जवाब सुनकर हरिया स्तब्ध रह गया। कभी वो आसमान की तरफ देखता तो कभी अपनी बिटिया के भोले चेहरे की तरफ। उसी क्षण उसने मासूम की आवाज सुनी और उसे लगा कि कोई आवाज उसे कह रही है कि प्रार्थना करना अच्छा है, लेकिन उससे भी जरूरी है इस बात में यकीन रखना कि तुम्हारे लिए तुम्हारी सुनी हुई प्रार्थना भी जरूर भगवान सुनेंगे। हरिया ने फौरन अपनी बेटी को गोद में उठा लिया और उसके माथे को चूमा और छाता अपने हाथों में घुमाते हुए आगे बढ़ गया। दोस्तों, हम सभी प्रार्थना करते हैं, पर हम सभी अपने प्रेयर्स में फर्मली बिलीव नहीं करते और ऐसे में हमारी प्रार्थना बस शब्द बनकर रह जाती है, वास्तविकता में नहीं बदलती। सभी धर्मों में विश्वास की शक्ति का उल्लेख है। कहते हैं कि फेथ कैन मूव माउंटेन्स, यानी दृढ़ निश्चय हो तो इंसान पहाड़ भी हिला सकता है। और इसका तो जीता जागता उदाहरण दशरथ माझी के रूप में हमारे सामने उपस्थित भी है। तो आप भी ईश्वर में विश्वास रखिए, आपकी प्रार्थनाएं जल्द ही सुनी जाएंगी। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो सुनने के लिए, देखने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। आपका दिन शुभ हो। गूगल पर माय मंदिर सर्च करें और ऐप डाउनलोड करें।